दोस्तों देखो, एक इन्वर्टर आया है शार्क 720 सुकेम का है, सुकेम कंपनी का है। और ये आउटपुट नहीं दे रहा है। अभी आपको मैं दिखा रहा हूँ चला के, इसको हम चेक करेंगे अभी क्या दिक्कत है। देखो, ये इन्वर्टर मैं चालू कर रहा हूँ, इन्वर्टर मैंने ऑन कर रखा है, तो इन्वर्टर ऑन है, लेकिन ये आउटपुट नहीं दे रहा है, लाइट नहीं जल रही। देख लो, अब मैं लाइट चालू करूँगा तो ऑन हो जाएगा। ठीक है, ये देखो बल्ब चालू हो गया, ये लाइट आउटपुट आ गई, लाइट जाने पे नहीं, लाइट पे आउटपुट आ गई और चार्जिंग भी आ गई। ये देखो मेन शो करने लग गया, मेन ऑन हो गया और चार्जिंग होने लग गया। ठीक है, और ये लाइट बंद करेंगे तो इन्वर्टर मोड पे ये आउटपुट चली जाती है। देखो आउटपुट चली गई, देखो बल्ब बंद हो गया। चेक करके बता।